أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آیت نمبر 155 تک پڑھا تھا سورہ بقرہ پارہ نمبر 2 آج آیت نمبر 156 سے آغاز اللہ زینہ کیا ہے اسم یا فعل کون سا اسم اسم موصول ٹھیک ہے اسم موصول فی الحال نام ان کے یاد کیجئے ذرا ان سے شناسائی پیدا کیجئے ابھی میں نے اس کی ویسے آپ کو ڈیفینیشن نہیں پڑھائی اسم موصول الذین یہ وہ لوگ ہیں موصول صلے سے ہے نا ملنے سے ہے اصل سے اور وصل سے تو موصول اگلے جملے سے ملے ہوئے لفظ الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا تو دیکھیے یہ وہ لوگ ہیں جنہیں جب مصیبت پہنچتی ہے تو اگلے جملے سے ملا ہوا نا لہذا جو اسم اپنے اگلے جملے سے ملے ہوئے ہوتے ہیں اس میں موصول کہلاتے ہیں الذین جمع ہے واحد کیا ہے الذی ٹھیک ہے الذین بہت کثرت سے آتا ہے قرآن میں ہے نا اب بار بار پڑھتے ہیں الذی بھی آتا ہے مگر الذین بہت زیادہ آتا ہے تو الذین جمع ہے اس میں موصول ہے ٹھیک ہے الذین یہ وہ لوگ ہیں اذا جب اصابت ہم ان کو اصابت مصیبت پہنچتی ہے اصابت مصیبت پہنچتی ہے مصیبت ان کوئی مصیبت اصابت ہوتا ہے وہ پہنچی وہ پہنچتی ہے ٹھیک ہے اور ہم ان کو اصابت ہم ان کو پہنچی کیا مصیبت ان کوئی مصیبت یہ وہ لوگ ہیں کہ انہیں جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے یعنی ان کی کوالٹی یہ ہے کہ مصیبت میں ان کا طرز عمل خاص قسم کا ہوتا ہے اسی طرز عمل پر بات ہوگی کیونکہ ہم صبر کے متعلق پڑھ رہے تھے نا صبر کے متعلق پڑھ رہے تھے نا مصیبت اور اصابہ وغیرہ سب کی روٹ ایک ہی ہے مصیبت اور اصابت کچھ ملتے جلتے لگ رہے ہیں بہن بھائی لگ رہے ہیں یہ ایک ہی روٹ ورڈ سے بنے ہیں سود واو بے سود واو بے ٹھیک ہے جب انہیں مصیبت پہنچتی ہے کیا کرتے ہیں قالو کہتے ہیں کیا روٹ ہے قالو کی قاف واو لام قالو اسم ہے یا فعل فعل ہے ماضی یا مضارع ماضی واحد یا جمع غائب یا حاضر غائب واحد یا جمع میں نے پوچھ لیے ٹھیک ہے مذکر یا مونس مذکر تو جب آپ نے اپنے ٹیسٹ میں کیے تو آپ کو یہ ساری چیزیں واضح کرنی تھی نا آپ لوگوں نے کوئی ایک چیز لکھ دی جیسے آپ مجھے بتا رہے ہیں نا قالو فعل ماضی ہے جمع ہے غائب ہے مذکر ہے تو سارا کچھ بتائیں گے ٹھیک ہے انا بے شک للہ اللہ کے لیے ہے وَإِنَّا اور بے شک ہم الیہ اسی کی طرف راجعون لوٹ جانے والے ہیں ہم اللہ کی ملکیت ہیں اور ہمیں واپس بھی اللہ کی طرف جانا ہے کیا کردار آیا مومن کا جب مصیبت آتی ہے اب مصیبت کیا ہوتا ہے کسی چیز کا لگ جانا ٹھیک ہے اب چونکہ چیز وہی لگتی ہے جو تکلیف دے ہو اچھی چیز تو ہمیں گزر جاتی ہے نا وہ اقبال کہتے ہیں مہینے وصل کے گھڑیوں کی صورت اڑتے جاتے ہیں مہینے وصل کے گھڑیوں کی صورت اڑتے جاتے ہیں مگر گھڑیاں جدائی کی گزرتی ہیں مہینوں میں ایسے ہی ہوتا ہے نا آپ کی طبیعت خراب ہو اللہ نہ کرے اور آپ رات کے وقت طبیعت خراب ہو جائے رات کتنی لمبی ہو جاتی ہے نا جیسے 2 بجے آپ کی آنکھ کھلی طبیعت بڑی خراب ہے سینے میں درد ہے اب آپ چپ کر گئے اب صبح کیا اٹھاؤں کچھ ہو تو ستا نہیں صبح بتاؤں گی تو وہ 2 سے 4 بجنا فجر کا وقت ہونا کتنے طویل ہو جاتے ہیں نا 2 گھنٹے گزرتے ہی نہیں ہیں
आप कितनी देर के बाद टाइम देख रहे हैं तो अभी 2:10 हुए होते, ऐसे ही है ना, ये हमारी कैफियत की बात है। तो इसीलिए जब तकलीफ आती है ना तो वो चिपक जाती है, इसीलिए उसे मुसीबत कहते हैं, चिपक जाने वाली, पहुंच जाने वाली, जाती नहीं है फिर, लगता है इससे, ठीक है। तो जब कोई तकलीफ के बाद उन्हें पहुंचती है, ठहर जाती है, तो वो उस पर वावेला नहीं मचाते, बल्कि जब लोग भी आकर तसल्ली देते हैं तो वो क्या कहते हैं, हम अल्लाह की मलकियत है, अल्लाह के पास जाने वाले हैं। दो बातें हैं, पहली बात ये हम अल्लाह की मलकियत है, अल्लाह हमारे लिए जो भी फैसला करे उसे हक हासिल है, क्योंकि हम उसकी मलकियत है ना। आप कोई गुलदान घर लाते हैं और आप फिर उसको निकाल देते हैं तो गुलदान शोर मचाना शुरू कर देगी, क्या बात है। ठीक है, हम कोई दान की तरह बेरूह नहीं है, हम इंसान हैं, हमारे अंदर अकल है, शऊर है, लेकिन अल्लाह रब्बे करीम ने ही अकल और शऊर भी दिया है, तो हम टोटली उसकी मलकियत है। वो जहां हमें इंस्टॉल करता है किसी मकसद के लिए करता है। हमारा मसला ये है, हम मकसद तलाश नहीं करते बल्कि हम उस इंस्टॉलमेंट में शोर मचाना शुरू कर देते हैं कि हम इंस्टॉल यहाँ किया क्यों है ना। सारी उम्र 40 साल गुजर गए होते हैं शादी कर, बीवियां कहती हैं मेरे नसीब से हमें काम लिखा सी, वो उस वक्त तक नहीं जान पाती कि मुझे इस घर में क्यों भेजा गया। लिहाजा असल बात यह है कि अल्लाह रब्बे करीम हमारा मालिक है, खालिक है, उसे हक है हमें जहां चाहे लगाए, पहली बात। और दूसरी बात, दुख को कम करने वाली क्या है, वा इन्ना इलैही राजिऊन, हम वापस लौट जाएंगे उसके पास, ठीक है ना। तो दुनिया में जो भी तकलीफ आई वो कितने अरसे के लिए है, थोड़े अरसे के लिए, 50 साल हो 60 साल हो 70 साल हो, आखिर खातिमा है। और जब हम अल्लाह के पास जाएंगे तो सब्र का अजर पाएंगे, है ना। तो जब ये दो चीजें मिल गई, पहली बात ये अल्लाह मालिक है, और दूसरा कि हमारा अजर, अजरहुम आइंदा रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब के पास है, अजरिया इंदा रब्बी, मेरा अजर मेरे रब के पास है। तो फिर ये रज नहीं आता कि फलाने ने ये बात कह दी, फलाने ने वो बात कर दी। छोटे हौसले के लोग ये बातें करते हैं, जिनके हौसले बड़े होते हैं वो ऐसी बातें नहीं करते। कोई मिसाल है इसकी, कोई मिसाल नहीं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बगैर सोचिए आपको उसका जवाब आना चाहिए, वैसे तो सारी उम्र कितना लोगों ने सरों पर बिठा दिया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी आपने देखा कि किसी का शिकवा कर रहे हो बैठ के, फलाने ने ये कर दिया, फलाने ने वो कर दिया, अंसार ने ये कर दिया, महाजरीन ने ये कर दिया, कभी सुना आपने बीवियों ने ये कर दिया, बेटियों ने ये कर दिया। अगर जो उनकी बीवियां दुनिया की बेहतरीन औरतें थी, मगर कोई ना कोई बात तो आपको भी रंज देती होगी, मगर आप कभी शिकवा करते सुने गए, हर तकलीफ पर सब्र फरमाया, ठीक है, और हर किसी का सिर्फ अच्छा पहलू देखा। क्यों, क्या आपको यकीन था मेरा अजर मेरे रब के पास। हमें ये यकीन ही नहीं है ना, हमें जाने का यकीन नहीं है। अभी कल एक बहन मेरे पास आई, उनकी अजीजा सगी बहन, उनकी बहुत बीमार है, तो उनकी कैफियत इस तरह की थी ना कि बस जैसे मौत तो कोई अचानक हादसा, मैं ये नहीं कहती कोई बीमार हो तकलीफ होती है, मगर जो उनका रवैया था, यानी वो मुझे कहती कि कोई तरीका कोई हल बताएं, मैंने कहा जी मौत का तो कोई हल नहीं। यानी वो खातून, उनकी बहन वेंटिलेटर पर है, अब आप समझ सकते हैं कि शी इज ऑन डेथ बेड, पूरे जिसम बकौल उनके बेड शोर से भरा हुआ है, फूड पाइप लगा हुआ है, और 9 दिन से वेंटिलेटर पर है। व्हाट इज बिहाइंड, व्हाट इज लेफ्ट, कुछ भी नहीं ना। लेकिन वो कहती कि नहीं अब कोई इसका हल बताए। मैंने कहा कि जी मरज़ुल मौत का कोई हल नहीं होता, आप एक्सेप्ट करें, आप एक्सेप्ट करें, आखिर तो जाना है। हम लोगों के जहनों में तसव्वुर ही नहीं है, हम मानते ही नहीं है जो आया है उससे जाना है। लिहाजा जब हमारा कोई अजीज बीमारी के अमल से गुजर कर मौत के दरवाजे पर पहुंचता है, हमसे बर्दाश्त ही नहीं होता, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, क्योंकि हमने कभी सोचा ही नहीं है कि अच्छा ये भी एक सिलसिला शुरू होना है, मौत भी एक हकीकत है, हालांकि सबसे बड़ी हकीकत ही मौत है ना। फिर सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अलैहिम अजमईन को देख लें, हमारे बुजुर्गाने दीन, किसी को भी देख लें जिनकी भी आप जिंदगी के वाकयात पढ़े हो, तो आपने देखा होगा कभी ना कभी उन पर मुश्किलात आई, कुछ ना कुछ मसाइल आए। सीधी जिंदगी किसी की भी नहीं गुजरी, गुजर नहीं सकती, दुनिया में किसी की जिंदगी ऐसे फूलों की सेज नहीं हो सकती, इल्ला ये कि अल्लाह किसी से नाराज होकर उसे उसके हाल पे छोड़ दे, वरना किसी की जिंदगी फूलों की सेज नहीं हो सकती, ठीक है। तो उन्होंने उन तकालीफ में सब्र किया, क्यों किया सब्र, सब्र का हौसला किसने दिया,
दो बातें, पहली आजमाइश अल्लाह की तरफ से आई है, हम मानने को तैयार नहीं है ना, जैसे लोग अभी ये मैं कल ही वो मुझे कहती कि हमें बताया गया काला जादू किया गया। मैंने कहा जी काले जादू, अगर काला जादू होता तो उनकी बीमारी कैसे डायग्नोज होती ना, आप खुद ही बता रही हैं कि उनको जो है मस्कुलर डिजीज उनकी है जो आगाज हुई और इस तरह आगे बढ़ा, पूरी आप मेडिकल हिस्ट्री भी बता रही हैं और साथ आप जादू भी बता रही हैं। बात क्या है, हम मानते ही नहीं है कि अल्लाह के हुक्म से होता है, हम कहते हैं नहीं कोई ना कोई तो जिम्मेदारी होगा, नहीं सब कुछ अल्लाह के हुक्म से होता, बंदों की साजिशें भी तब कामयाब होती हैं जब रब की तरफ से इज़्ज़न होता है, है ना। अल्लाह रब्बे करीम जादू के मुतल्लिक इरशाद फरमाते हैं वमा हुम बिदारीना बिही मिन अहद इल्ला बिइज़्निल्लाह, इनमें यह कुव्वत नहीं है कि अल्लाह की इजाजत के बगैर अल्लाह के हुक्म के बगैर जादू के जरिए किसी को नुकसान पहुंचा सके। तो जादू का असर भी कब होता है, जब अल्लाह चाहते हैं, अल्लाह ना चाहे तो कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो लिहाजा पहली बात यह कि जो हो रहा है अल्लाह के हुक्म से हो रहा है और अल्लाह को हुक्म देने का पूरा अख्तियार है, वह हमारे बारे में जो चाहे हुक्म दे। दूसरी बात यह है कि अगर तकलीफ आ गई और हमें सहनी भी पड़ी तो उस हर एक लम्हे के बदले में अजर किसके पास है, अल्लाह के पास, वो अजर मिलेगा, जाया तो नहीं होगा ना, अल्लाह हमारा एक एक अजर संभाल के रखेंगे। तो फिर क्या पता सब्र की वजह से ये हो जाए, है ना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ना कि अल्लाह रब्बे करीम किसी बंदे के लिए जन्नत का कोई बुलंद दर्जा तय कर चुके होते हैं और वो बंदा जो है अपने अमल से उस दर्जे को हासिल नहीं कर सकता, वो अमल में कमजोर होता है, तो फिर अल्लाह रब्बे करीम उसे बीमार कर देते हैं या उसमें मुसीबत आ जाती है, तो वो उस मुसीबत में या बीमारी में सब्र करता है और उसका दर्जा इतना बढ़ता है कि वो मतलूबा जन्नत का दर्जा पा लेता है। जैसे हम जो दुआएं मांगते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जब मांगो तो जन्नतुल फिरदौस मांगो, मांगते हैं तो अमल है जन्नतुल फिरदौस वाले। तो अगर अल्लाह जन्नतुल फिरदौस, तो खैर बहुत ऊंची चीज है, लेकिन अल्लाह देना चाहे तो जन्नतुल फिरदौस भी दे सकता है, या अल्लाह और कोई बुलंद दर्जा तय कर लेते हैं कि अच्छा चलो इसको 70वें दर्जे में ले जाना है या 60वें में ले जाना है या 50वें में, मैं ऊपर की तरफ की बात कर रही हूँ, ठीक है। तो फिर अल्लाह उसका कोई सबब भी बनाएंगे कि ऐवें ही ले जाएंगे, सबब बनाएंगे ना, तो फिर बीमारी तकालीफ उसका सबब बनती है, क्योंकि अमल का हाल तो ये है कि फर्ज नमाज हम ढंग से नहीं पढ़ रहे, है ना। तो फिर कुछ तो अल्लाह ने बहाना बनाना है ना, कि नहीं बनाना, बनाना है, ठीक है। तो लिहाजा परेशान नहीं होते बीमारियों पर, लिहाजा मोमिन का फिर रवैया क्या सामने आया, ये जो आयत आई है ना अल्लज़ीना, इसको पिछली आयत से मिला दीजिए वबशिर सौबिरीन, ये मिली हुई है आयत के ऊपर ला नजर आ रहा है आपको, हाँ जी ये है वबशिर सौबिरीन अल्लज़ीना, जो सब्र करने वाले हैं उन्हें खुशखबरी सुनाई, और सब्र करने वाले वो हैं जब उन्हें मुसीबत आती है रोला नहीं डालते, वावेला नहीं मचाते, हाय वाय नहीं करते, क्या करते हैं, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। और सब्र का आगाज कब होता है, असब्र में सदमतिल उला, सब्र सदमे के आगाज में होता है, पहले रोला मचा लिया, जब बच्चा मरा या भाई मरा या शोहर मरा या अब्बा फोत हुए, उस दिन रो रो के खप डाल डाल के पागल कर दिया, जनाजा ले जाते वक्त पूरा मेडलो ड्रामा पेश किया, और अगले दिन जब रो रो के थक गए हैं तो कह रहे मैंने तो सब्र कर लिया, ये सब्र नहीं है। सब्र उस वक्त है जब आपका अजीज आपके हाथों में फोत हुआ, उस वक्त कहें इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। जी आयत नहीं है, हदीस है, असब्र मिन सदमतिल उला, उलाइका, अब जो फिर ये रवैया अख्तियार करें उन्हें मिलेगा क्या, उलाइका अलैहिम, ये वो हैं जिन पर हैं, उलाइका यही वो लोग हैं, अलैहिम जिन पर हैं सलावातुन रहमतें। सला किसको कहते हैं, सला की रूट क्या है, सोला नमाज के लिए भी आता है ना, सोला का मतलब होता है दुआ देना, रहमत देना, दर्जा बढ़ाना, बरकत देना, पुकारना, पुकारना बड़ा है रास्ता नहीं है मगर दुआ के लिए भी आ जाता है ना। तो जब हम अल्लाह रब्बे करीम से दुआ मांगते हैं तो वो सोला है, और अल्लाह की तरफ से सोला क्या होती है, रहमत भेजना। जब अल्लाह फरमाते हैं इन्नल्लाहा वमलाइकतुहु यसल्लूना अलन्नबी,
तो उलामा यही फरमाते हैं इस बात में कि अल्लाह ने कहा कि अल्लाह और उसके फरिश्ते सलात भेजते हैं नबी पर, तो फरिश्तों का भेजना दरूद पढ़ना है। अच्छा, दरूद क्या है? दुआ है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम। क्या मतलब है? अल्लाह जी रहमतें भेज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी औलाद पर जैसे इब्राहिम और उनकी औलाद पर भेजें। दुआ है जी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दर्जात की बुलंदी, आप पर बरकत और रहमत की दुआ का नाम है दरूद पढ़ना। ठीक है, दरूद का सीगा जो है फारसी से आया है, लफ्ज जो है अरबी लफ्ज है सौला। तो अल्लाह का सौला करना क्या है? रहमतें भेजना। फरिश्तों का हमारा सौला करना क्या है? दुआएं मांगना। तो फरिश्ते मोमिनों के लिए दुआएं मांगते हैं, हाबिली ने अर्श फरिश्ते भी मांगते हैं ना, कुरान में पढ़ा है आपने, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आज आपने घर जाकर नोट फरमा लीजिए, ये ढूंढना है ये आयत कौन सी सूरत में आई है कि हाबिली ने अर्श फरिश्ते मोमिनों के लिए रहमत और मगफरत की दुआएं मांगते हैं। ठीक है, चले आखिरी आखिरी हिस्से में है, आखिरी हिस्से में ये मैं बता देती हूँ। आप खाली नेट पर जाकर हाबिली ने अर्श फरिश्ते इन कुरान लिखेंगे ना, तो आपके हामिली ने अर्श का जिक्र जहां जहां आया है खुल जाएगा। ठीक है, आखिरी 10 पारों में से है। उलाइका, यही वो लोग हैं, अलैहिम, इन पर हैं, सलावातुन, क्या है जी? रहमतें, बरकतें, नवाजिशें, इनायतें, मिर रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से। मिन क्या है? हर्फे जर, इसने रब्बी हिम कर दिया रब्बुहुम को, और मेर रब्बिहिम जब आया तो तजवीद का कौन सा असूल आया आपका? इदगाम बिला गुन्ना, इदगाम बिला गुन्ना। ठीक है, मेर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, वरहमा और रहमत, ये वो लोग हैं जिन पर उनके रब की तरफ से रहमतें, बरकतें, नवाजिशें और रहमतें खास उतरती हैं। समझ आई? किन लोगों पर? जो मुसीबत के वक्त पर सब्र करते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि अल्लाह की रहमत हम पर आए तो क्या करें? मुसीबत के वक्त पर सब्र फरमाइए, क्योंकि जब आ गई है वो तो आ गई है। आपका बच्चा जा रहा था, बाइक पर एक्सीडेंट हो गया, हो गया। आप इस रिवर्स कर सकते हैं? नहीं कर सकते। जिंदगी में रिवाइंड बटन तो नहीं है ना, रिवर्स नहीं हो सकता। अब आगे क्या करें? सब्र, सब्र। सब्र से क्या होगा? अल्लाह रब्ब करीम आपके बच्चे को शिफाए कामिल अता फरमाएंगे, आपको हौसला अता फरमाएंगे, और क्या पता कि क्या क्या अता फरमाएंगे। और जो अल्लाह के यहाँ हाजिर है वो अलग है, जो होना था वो तो हो गया, फिर रोने धोने से क्या होगा? कुछ भी नहीं। दर्जात कम होंगे, लोगों को भी हंसने का मौका मिलेगा। आप जिनके आगे बैठकर रोते हैं ना, जो ज्यादा मजे लेकर ये आपकी बातें सुनते हैं, वही फिर बाद में जाकर मजाक उड़ाते हैं। उन पता लगे वो शेक्सपियर कहता है अपने दुख लोगों के सामने बयान मत करो। शेक्सपियर का पता है ना, मशहूर ड्रामा राइटर है, तो वो कहता है अपने दुख लोगों के साथ सामने बयान मत करो। आधे लोग वो हैं जो तुम्हारे ऊपर मुसीबत आने पर खुश होते हैं, बाकी आदों में से आधे वो हैं जिन्हें कोई कंसर्न नहीं होता, और बाकी जो बच जाते हैं उन्हें कंसर्न तो होता है, तो मतलब कर कुछ नहीं सकते। एंड दिस इज द रियलिटी। लोगों का एक हिस्सा वाकई में खुश होता है ना, वो मुंतजर होते हैं कि कब ये जेरे दाम आए और कब हम खुश हो। अल्लाह रब्बुल करीम रहम फरमाए उन पर, क्यों? मोमिन मोमिन की तकलीफ पर खुश नहीं होता, बिल्कुल। उनके दिल मरीज है, वो हसद की बीमारी का शिकार है, क्योंकि मोमिन मोमिन की तकलीफ पर खुश नहीं होता। अगर एक मोमिन दूसरे मोमिन को तकलीफ में देखकर खुश हो रहा है तो इसका मतलब है वो बेचारा मरीज है, लिहाजा अल्लाह बेचारों पर तो रहम करे। फिर आधा वो है जिन्हें आपके दुख से कोई कंसर्न नहीं है, ये भी बीमारी है। इस बीमारी का नाम क्या है? खुदगर्जी और बेहिसी है ना, क्योंकि एक मोमिन मोमिन की मुसीबत में मदद करता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, मोमिन मोमिन का भाई है, मुसीबत में उसके काम आता है। तो अगर वो मुसीबत में काम नहीं आता तो वो बेहिस भाई है, क्योंकि भाई तो वो है, लिहाजा बेहिस है, खुदगर्ज है, सवाल किया जाएगा। ठीक है, अब आगे तीसरे लोग जिनका दिल दुखता है, कुड़ते हैं मगर कुछ कर नहीं सकते। आपको जिंदगी में बहुत वास्ता पड़ा होगा है ना,
कोई आके कहता है भाई मेरे आपकी काम वाली है, वो आकर कहती है बाजी मेरी मेरा बहनोई बीमार है, हॉस्पिटल में है, उसका फलाना ऑपरेशन होना है। आप तड़पते हैं कि कहीं से पैसे आ जाए, मियाँ से बात करते हैं, माँ से बात करते हैं, सास से बात करते हैं, वो सब कहते नहीं पैसे नहीं है, है उतने तो हम दे देते हैं ना, आप नहीं दे पाते, या दे भी पाते हैं तो 2,000, 4,000, 5,000, उसको चाहिए 50,000, आप नहीं दे सकते, है ना। जिंदगी में बहुत दफा ऐसा वक्त आप पे आया होगा कि आप रो पड़ते हैं कि काश मैं दे सकती, मेरे पास है नहीं, है ना। तो लिहाजा फिर एक ग्रोह वो आ जाता है जो चाहता है कुछ नहीं कर सकता, तो फिर बंदों को कह के करना क्या है, हासिल वसूल तो कोई नहीं। उसको कहो जो पहली बात है सुनता है, दूसरी बात है दुखता है हमारे लिए, तीसरी बात है हमारे साथ कंसर्न है, और चौथी बात है इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर, है ना। वो हम पर मेहरबान भी है, वो खुद कहते हैं ना अल्लाहु लतीफुन बिइबादी, अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान, और रहीम की सिफत तो इतनी बार आई है कि गुनवाई नहीं जा सकती, वो बंदों के साथ कंसर्न है ना, बहुत ज्यादा कंसर्न है, कितनी मोहब्बत करता है एक एक बंदे से, 70 माओं से ज्यादा, बराबर नहीं ज्यादा, और वो जो चाहे कर भी सकता है। तो फिर उसको रो के दिखाओ, उससे बात करो, उसको किस्सा सुनाओ, इधर उधर टाइम वेस्ट करने से क्या होगा, है ना। फिर अल्लाह नाराज होते हैं, अल्लाह कहते हैं अच्छा मुसीबत के वक्त में इसको मैं नहीं नजर आता, इसको वो नजर आता, वो नजर आता, वो नजर आता, मैं नहीं दिखाई देता इसको, ये कैसा बंदा है मेरा। तो डायरेक्ट डायलिंग किया करें, क्या है डायरेक्ट डायलिंग, दो रकत नमाज पढ़े, डायरेक्ट डायलिंग हॉटलाइन, अल्लाह जी फंस गया हूँ निकालें आ जाए, अल्लाह देर नहीं करते, अल्लाह बहुत सुनते हैं, मसला ये है कि हम पुकारते ही नहीं, हम पुकारते ही नहीं, हम कहते नहीं कोई बात नहीं अभी तो हम खुद हल कर लेंगे। तो लिहाजा बात यह है कि जो सब्र करते हैं फिर उन्हें क्या मिलता है, सलावातुम्मिन रब्बिहिम व रहमा, जो चाहे अल्लाह उससे राजी हो जाए, उस पर बरकतें और रहमतें उतारे, उसको क्या करना होगा, सब्र। सब्र का आगाज कहां से होगा, अभी से, अभी से। किसी का पैर आपके पैर पर आ गया, शोर मत मचाए, आपको कोई चीज समझ नहीं आ रही उस पर मेहनत करें, ये भी तो सब्र है ना, जो चीज समझ नहीं आ रही उसको ज्यादा टाइम दे, बार बार करें, बार बार करें, ये नहीं मुझे तो नहीं आ रही, मुझे तो नहीं आ रही, आप लोगों की बात कर रही हूँ, बड़ों की बात नहीं कर रही, क्योंकि एक खास एज के बाद तो, और बीमारियों के साथ और एज के साथ तो फिर बंदा इस काबिल नहीं रहता, जो आप लोग हैं यंग यंग पीपल, आपकी बात कर रहे, ठीक है। उसके बाद गर्मी पर सब्र करें, सब्र के लिए कोई खास प्लांट तो इंस्टॉल नहीं आपके लिए होना, गर्मी हो लाइट चली जाए सब्र करें, थोड़ा सा टाइम अगर टीचर ज्यादा ले लेती हैं उस पर सब्र करें, पहलू मत बदलें, थोड़ा सा काम टीचर दे रहे उसके ऊपर सब्र करें, आपके साथ वाला साथी जो है वो अगर कोई तल्ख रवैये वाला है उसके साथ सब्र करें, पेशेंस करें, यहां से आवाज होता है और फिर पूरी जिंदगी सब्र के घर चलती, ठीक है। सब्र के लिए जरूरी नहीं कि मौत ही होगी तो सब्र करेंगे, हादसा ही होगा तो सब्र करेंगे, सब्र छोटी छोटी चीजों पर। आप चल रहे हैं लाइन में खड़े हैं, है ना, और लाइन पे टाइम लग रहा है, रोला डालने की बजाय सब्र के साथ अपनी बारी का इंतजार करें। आप रास्ते में चल रहे हैं, दूसरों को धक्का देकर आगे मत गुजर जाए, सब्र करें, अगला चलेगा तो आपको भी जगह मिल जाएगी। गाड़ी में बैठे हुए हैं, ट्रैफिक रुका हुआ है, हॉर्न मत बजाएं, आपके हॉर्न की कुवत से गाड़ियां चल नहीं पड़ेंगी, सब्र करें। आप किसी अजीज से मिलने गए कॉलोनी के गेट पर, आपको पीएन ने रोक लिया, आपका एड्रेस नोट करने के लिए उस पर गर्जे बरसे मत, उसको ऑर्डर्स दिए गए हैं, सब्र के साथ अपना एड्रेस नोट करा दें। ये हैं सब्र के मकामात, और सब्र आपकी पूरी जिंदगी में है। आप काम कर रही हैं, सबक याद कर रही हैं, आपका बच्चा आपके पास आ गया, उसको ना डांटे ना थप्पड़ मारे, आप इनडायरेक्टली उसे कुरान और नमाज से हेटेड सिखा रहे होते हैं, क्योंकि वो कहता है अच्छा ये मेरी माँ जब भी ये वाली काम कर रही हूँ नमाज पढ़ी तो मैं जाते हूँ तो मुझे धक्का मार देती, वो इनडायरेक्टली गला शौरी तौर पर उसके जहन में नफरत बैठ रही होती है। सब्र करें, कोई बात नहीं, वो बच्चा है उसका भी हक है आप पर, कुछ आपकी नमाज को नहीं हो जाएगा, कोई आपके कुरान में अगर बच्चे ने आकर कुछ मांग लिया और आपको उठकर देना पड़ेगा तो कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता, सब्र करें। गर्मी में आप किचन में से खाना बनाकर आए हैं और खाना लगाया है और अभी आप बैठने लगे हैं तो किसी ने कोई चीज मांग ली, वो है सब्र का वक्त, क्योंकि आप गर्मी से भी आए हैं और ज़ाहिर है सब खाना खा रहे हो और आप बैठने लगी हैं और फौरन ही कह दिया गया भाई पानी तो अभी इतना ठंडा नहीं, थोड़ी बर्फ और डाल दो, है ना, या काली मिर्च की बोतल तो ले आना, होती है ना ये चीजें, उस वक्त सब्र करें।
उस वक्त बर्दाश्त करें, ठीक है। और सब्र भी किससे आता है? प्रैक्टिस से। प्रैक्टिस मेक समय परफेक्ट। ये सिर्फ नजरियात नहीं है, ये अमलियात है। आप तो पूछ रहे वजीफा वजीफा वजीफा, ये है वजीफा। जिस पर अल्लाह रहमतें और बरकतें भेजेगा उसके मसाइल हल होंगे, तो फिर मसाइल के हल का वजीफा क्या है? सब्र। और सब्र जो है अमल है, अमल। वो लिखा था किताबों में, अमलियात की किताब। तो ये आपके जो अमलियात है ना, ये अमलियात है। अमलियात में से एक अमल सब्र है। ये करने से आता है, करने से आता है। देखिए हम इंसान है ना, जानवर तो नहीं है। कुत्ते के पास से आप गुजरते हैं, कुत्ते के पांव से पांव टच होता है, क्या करती है कुतिया? भौंकना शुरू कर देती है। हम इंसान हैं या के क्या कहूँ अब मैं, कि कोई हमारे पास से गुजर गया तो हम भी शुरू हो जाए। हाल ही को किसी ने खत लिखा, मौलाना हाल ही को आप सब जानते हैं, खत लिखा और उसमें उनको बहुत बुरा भला कहा, क्योंकि एक स्टूडेंट ने कहा कि सर आपने जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा भाई अगर तुम्हें गधा लात मारे तो तुम गधे को लात मारोगे? इंसान और गधे का फर्क है कि नहीं है? इसी तरह एक हिकायत बयान करते हैं शेख सादी, वो कहते हैं कि एक बंदे को कुत्ते ने काट दिया। उस बेचारे को दर्द के मारे रात को नींद ना आए, तकलीफ बहुत थी। उसकी बच्ची बाप की तकलीफ देखकर छोटी बच्ची गुस्से में आ गई, कहने की अब्बा तुम्हारे भी तो दांत थे, तुमने भी काट लेना था कुत्ते को। वो तकलीफ के बावजूद हंस पड़ा, कहने का बेटी मैं कुत्ते के दर्जे पे नहीं आ सकता, वो तो कुत्ता है, मैं इंसान, अशरफुल मखलूकात। अब क्या करें, ये कि हमारे भी दांत है दिखाना शुरू कर दे? नहीं, हमारे दांत हैं मगर दांत खाने के लिए दिए गए, काटने के लिए नहीं दिए गए। जुबान तस्बीह और हमद के लिए दी गई है, अच्छी बात फैलाने के लिए दी गई है, गालियां देने के लिए और ईंट का जवाब पत्थर से देने के लिए नहीं दी गई। कोई कहे कि तू फुला है तो हम कहें तू फुला बिंदे फुला है, नहीं, इसलिए नहीं दी गई, नहीं दी गई। क्योंकि सबसे ज्यादा फंसाने वाली चीज क्या है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किससे डरते थे? जुबान से, है ना। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब उस सहाबी ने हैरत से कहा क्या जुबान की बातों पर पकड़े जाएंगे, तो क्या कहा था आपने? क्या कहा था? तेरी माँ तुझे रोए। लोग जुबान की बातों की वजह से ऊंधे मुंह जहन्नुम में गिराए जाएंगे, एक जुमला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तेरी माँ तुझे रोए, क्या मतलब है? कि तुम गुम हो जाओ, खो जाओ, जैसे हम कहते हैं कि दफा हो जाओ, अरबी का मुहावरा है, किसी पर नाराजगी के वक्त कहा जाता है। तो ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तेरी माँ तुझे रोए, जुबान की बातों की वजह से लोग ऊंधे मुंह जहन्नुम में गिराए जाएंगे। और आपने क्या फरमाया? मा सौमता नजा, मा सौमता, पढ़िए तीन जुमले, तीन लफ्जों की हदीस है, याद कर लिया करें। मा सौमता नजा, नून पर इख्वा है, मा सौमता नजा, मा सौमता नजा, क्या मतलब है? जो चुप रहा कामयाब हो गया, निजात पा गया। तो निजात का रास्ता क्या है? अच्छा मुझे बताएं, कितनी अच्छी बात है, एक बंदा आप गुजर रहे थे, आपकी टक्कर हो गई किसी खातून से, आप खातून पहुंची हुई थी, वो आपसे लड़ने लगी, गालियां देने लग गई। अब वो लड़ रही है, गालियां दे रही, कोस रही है, आप बोलेंगे तो बचेंगे, वो चुप करेंगी, या आप चुप करके निकल जाएंगे तो बचेंगे, क्या तरीका है? मां सौमत आना जा, जो चुप करके अब बच गया, ठीक है, क्योंकि आपके साथ एक झगड़ा, उसने कहा तू कुत्ता है, अब आप जवाब में क्या कहेंगे? तू और तेरी मां भी है ना, तो बच जाएंगे आप? नहीं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बदनसीब है वो शख्स जो अपने माँ बाप को गालियां दे। सहाबा ने कहा अपने माँ बाप को कौन गालियां देता है? आपने कहा जब तुमने किसी के माँ बाप को गाली दी तो अपने माँ बाप को गाली दी, बदले में भी देगा। वैसे भी मोमिन जो बड़ा है उम्र है उसका एहतराम भी तो फर्ज है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जो हमारे बड़ों का एहतराम नहीं करता वो हम में से नहीं। अपने ऊपर रिवर्स आएगी बिल्कुल। तो लिहाजा फिर बचने का तरीका क्या है? चुप रहें, चुप रहें, चुप रहें। मत कहो गर बुरा करे कोई, मत सुनो गर बुरा कहे कोई, रोक लो गर गलत चले कोई, बख्श दो गर खता करे कोई।
ठीक है। तो ये बातें आसान नहीं है, ये अमलियात है, मैं फिर अर्ज करूंगी, ये नजरियात नहीं है, ये थ्योरी नहीं है, ये अमलियात है, ये करने के काम है। और लोग कहते हैं कौन सा अमल करें, कौन सा वजीफा पढ़ें कि अल्लाह राजी हो जाए। सब्र, सब्र, अल्लाह ने खुद कहा है, ये मैं नहीं कह रही, अल्लाह के अल्फाज हैं, उलाइका अलैहिम, पहले अल्लाह ने पहले ही कह दिया बशीरस्साबिरीन, खुशखबरी दो सब्र करने वालों को। किस बात की खुशखबरी? उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा, इस बात की खुशखबरी कि जब वो सब्र करते हैं तो उन पर अल्लाह की रहमतें और बरकतें उतरती। तो अल्लाह किस काम में लगा हुआ है? साबरीन पर रहमतें और बरकतें भेजने। अब दिल चाहता है तो ले ले, नहीं चाहता तो वापस कर दे। अल्लाह मुसीबत क्यों भेजते हैं? आपको नवाजने के लिए। अब आप चाहें तो मुसीबत के साथ नवाजिशें ले लें, मुसीबत तो आ गई, वो तो आप रिवर्स नहीं कर सकते, और चाहें तो मुसीबत भी ले और जूते भी खाएं। वो कहते हैं ना 900 प्याज और 100 जूते, तो चाहे आप ये कर लें, तो प्याज तो खाना ही खाना है, तो जूते ना खाओ, है ना। मुसीबत तो झेलनी है, जो नसीब में लिख दिया गया वो होना है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ को देखकर अम्मा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा था ना कि लानत हो उस यहूदी औरत पर जिसने आपको जहर दिया, हालांकि वो यानी कि ज़ाहिर काफिर भी थी, मुशरिक भी थी, कातिला भी थी। उसको दो सहाबी जो शहीद हुए थे उनके कत्ल के जुर्म में सजाए मौत भी दी गई थी, उस पर लानत करना गलत नहीं था, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मन भी थी बदबख्त औरत। उसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आयशा उसे बुरा मत कहो, मेरे नसीब में ये तकलीफ तब लिख दी गई थी जब अभी आदम का खमीर भी तैयार नहीं हुआ था, कि क्या फायदा मुझ पर गुजरनी गुजरनी है। अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह रब्बे करीम ने दो नवाले लेने के बाद जो बताया, अल्लाह पहले भी तो बता सकते थे, क्यों दो नवाले लेने के बाद बताया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तकलीफ मुकद्दर कर दी गई थी। तो जब कुछ होता है ना तो असल में सबसे पहले रब का हुक्म होता है, बाकी चीजें बाद में होती हैं। बंदे ने अपने अख्तियार से किया वो सजा पाएगा, लेकिन हम पर जो तकलीफ आई वो रब के हुक्म से आई। तो अल्लाह का हुक्म तो है ही है 100 प्याज खाने का, तो जूते जरूर खाने, मत खाओ, तकलीफ उठाएं और अल्लाह की रहमतें और बरकतें ले लें। मगर तकलीफ भी उठाएं और रोते भी जाएं तो फिर क्या होगा? तकलीफ भी सहेंगे और बदला भी कुछ नहीं। शेख सादी अलैहि रहमा कहते हैं ना कि सब्र अकलमंद भी करता है, सब्र बेवकूफ भी करता है। फर्क यह है, अकलमंद आगाज में सब्र करता है और अजर का मुस्तहक बन जाता है, बेवकूफ पहले रोला डालता है बाद में सब्र करता है। लिहाजा सब्र भी करता है, अजर भी नहीं पाता, ठीक है। तो लिहाजा कोई फायदा नहीं है, रोने धोने से कुछ भी हासिल नहीं, ठीक, ये बात समझ आई। तो फिर आज अमल सीखा आपने, वजीफा सीखा। क्या है वजीफा? सब्र करना, जिंदगी भर सब्र करना। सब्र की कोई हद नहीं है, क्यों? अजर की भी कोई हद नहीं। अगर आपको अजर की हद मिल जाए तो सब्र की भी हद ढूंढ लीजिएगा, ठीक है। जब अजर बेहिसाब है तो फिर सब्र भी बेहिसाब। देखिए जी, बहन कह रही है परेशानी आती है तो हम शेयर कर लेते हैं। देयर आर टू थिंग्स, पहली बात यह है कि आप अल्लाह से शेयर कर सकते हैं, दूसरी बात यह है कोई एक आध बंदा, जैसे चले आपने अपनी माँ से बात कर ली या अपने किसी ऐसे उस्ताद या दोस्त से बात कर ली जो आपको अच्छा मशवरा देता है, दीन की राह में मशवरा देता है, वो तो ठीक है। लेकिन हर किसी के आगे बैठकर बहन आई तो उससे भी यही किस्सा, भाभी आई तो उससे भी यही किस्सा, सहेली आई तो उससे भी यही किस्सा, काम वाली आई तो उससे भी यही किस्सा, हमसाई आई तो उससे भी यही किस्सा, क्लास में बैठे यही किस्सा, हर वक्त एक ही अबलाग चल रहा है, फिर कहना हम तो सिर्फ शेयर कर रहे हैं। ये शेयरिंग नहीं है, शेयरिंग तो एक आध बंदे के साथ होती है जिसके साथ आपका बहुत एतमाद का रिश्ता होता है। माँ हो सकती है, कोई एक बहन हो सकती है, और सबसे अच्छी बात है कि कोई दीनी उस्ताद हो या आपका दीनी फैलो हो कि जो आपको दीन का मशवरा दे, कि जब आप उससे बात करें तो वो आपको खैर की बात करें, फिर हरज नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात है वो बात शेयरिंग के काबिल भी हो। छोटी छोटी बातों को लेकर औरतें क्या लगी रहती हैं, भाई आज मेरे शोहर ने हांडी में से नक्श निकाल दिया, आज उनको कपड़े धुले में पसंद नहीं है, ये तो नॉर्मल बातें हैं। हम भी उनकी हर बात पर एतराज करते रहते हैं, आप अगर गौर फरमाएं तो, है ना। वो कोई चीज़ नहीं, हम कहते ये क्या ले आए हो, वो सब्जी उठा ले, हम कहते ये जरूर लानी थी, वो फल नहीं आए तो हम कहते लो सड़ा वाले आए हो, हम भी तो उनकी हर बात में एतराज निकालते हैं। ये रूटीन है, इस चीज़ के बात की जरूरत नहीं है। कोई बड़ी बात हो जाए जो आपसे बेयर नहीं हो रही फिर आप कर लें, ठीक है। क्योंकि पता क्या है, रोने धोने से वैसे भी आपकी अहमियत लोगों में कम हो जाती है, लोग हंसते हुए लोगों को पसंद करते हैं। जो हर वक्त आके रोना रोए ना, लोग कहते हैं आदत ही पै गई है रोने की, आपकी ना सोशल वैल्यू भी खत्म हो जाती है और अल्लाह के यहाँ भी पसंदीदा बात नहीं है।
ठीक है। और वैसे भी याद रखें कि शोहरों की नाशुक्रगुजारी औरतों का सबसे बड़ा फेल है। तो बेशक ज्यादती भी करते हैं, मैं ये नहीं कहती, कई बहनें ऐसी हैं जो बेचारी मजबूर है, मजलूम है, लेकिन हम जो लोग हैं, हमारे शोहर बहरहाल जालिम नहीं है, हम उनसे हिसाब किताब बराबर कर ही लेती है, है ना। वो कहते हैं कभी बाबे नहीं आते कभी चाचे नहीं, तो कभी जो है शोहर अगर करते हैं तो कभी हम कर लेते हैं। और फिर जितनी नेमतें दी हुई हैं, जितनी आज़ादियाँ दी हुई हैं, तो उस पर फिर हक नहीं बनता कि हम उनका शिकवा करें, ठीक है। हाँ, अगर कोई वाकई सीरियस बात हो तो फिर आप बात कर लें। लेकिन मैंने आपको बताया ना कि शेयरिंग का सबसे बड़ा तरीका है अल्लाह से शेयर करना, मुनाजात। मैं आपसे अर्ज कर चुकी हूँ, दुआ अलग चीज़ है, मुनाजात अलग चीज़ है। मुनाजात है अपना दुख अल्लाह से कहना, अल्लाह से गुफ्तगू करना। तो जब कोई दिल पर बोझ बन जाए ना, तो अल्लाह से शेयर करें, ठीक है। ज़्यादातर कोशिश करें कि अपनी बातें लोगों से ना किया करें। अली रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, अपना राज दोस्त से शेयर मत करो, तो मैं क्या पता कब वो तुम्हारा दुश्मन बन जाए। तो लिहाजा होता है कि आप फैमिली में जिसके साथ बातें करते हैं, जिस कज़न या बहन के साथ उसके साथ लड़ाई होती है, वो अपनी सारी बातें खोल देती है ना। तो लिहाजा मुनासिब यही है। फिर पता क्या है, लोग मशवरे भी अपने अपने अंदाज में देते हैं, लिहाजा मशवरा हमेशा दीनदार बंदे से करें, जिसके बारे में आपको यकीन हो कि वो दीन में आपसे बेहतर और पुख्ता फहम रखता है, ठीक है ना। अगर आप एक मगरिब ज़दा औरत से मशवरा करेंगे तो वो कहेगी, दफा करो शोहरों का क्या है, अपना कमाओ खाओ, तुम क्यों अपने आप को घर पे रोल रही हो। जैसा जहन होगा वैसा मशवरा देगी ना। अगर कोई औरत बहुत ही मजबूर है, मजदूम है, तो वो फिर आपको जो है ना सेल्फ पिटी में मुब्तला कर देगी। क्या इसको कहते हैं, अपने ऊपर तर्स खाना, खुद तरसी में मुब्तला कर देगी कि वो कहेगी हाँ शोहर तो होते ही ऐसे, मेरा भी ये वो। कुछ अर्सा उसके साथ अगर आप बैठेंगे ना, तो आपको लगने लगेगा मजलूम है, हालांकि हम मजलूम शजूम नहीं है, ठीक है। किसी वक्त शोहर ज्यादती करते हैं, मैंने कहा ना कि हम भी उनको पलटा देते हैं, वी पेड जमीन देयर ऑन क्वाइंस। अगर एक महीना वो हमारे साथ ज्यादती कर जाते, अगला महीना हम बदला निकाल लेते हैं। तो ये तो बराबरी का रिश्ता है, ये चलता रहता है। हम कोई मजलूम शजूम नहीं है, अल्लाह का फजल है हम पर, बहुत फजल है। लेकिन अगर आप यानी किसी ऐसी खातून से मशवरा करते हैं जो मगरिब ज़दा है, वो आपको खुद सर कर देगी। किसी ऐसी खातून से मशवरा करते हैं, शेयर करते हैं, जो खुद बेचारी मजलूम है और वाकई मजलूम है, तो वो आपको खुद तरसे में मुब्तला कर देगी, ठीक है। अगर किसी ऐसी खातून से मशवरा करते हैं जिसके जहन में ये बात बैठी हुई कि ससुराल वाले तो बलाएँ होते हैं और दुश्मन होते हैं, वो आपको अपने घर वालों की नफरत में मुब्तला कर देगी। और सासें तो होती ही ऐसी, तुम्हारी नंद ने कहा होगा, तुम्हारे फलाने ने कहा होगा, वो आप सब पे शक करने लग जाएंगे, सब पे शक करने लग जाएंगे। अगर आप किसी वहम वाली औरत से मशवरा करेंगी, वो आपको जादू के चक्कर में डाल देगी, है ना। आप कहेंगे अच्छा फलानी ने जादू किया, मेरी सास बड़ी तस्बीहां पढ़ती है, फूंके मारती है, बस उसी की फूंकों से मेरा शोहर ऐसा हो गया। लिहाजा मशवरा करने से पहले देखें, किसी मरीज के पास तो मशवरा करने नहीं जा रहे, ठीक है। शेयरिंग भी सही बंदे से करें, और जरूरी नहीं मरीज जो है वो आपको हॉस्पिटल में मिलेगा, आपकी माँ भी मरीज हो सकती है, ठीक है। हो सकता है आपकी माँ मजदूर रही हो सकता है आपकी माँ तवहम परस्त हो और वो जादू टोने का शक रखती हूँ, वो हर बात पे जादू जादू करती हूँ। हो सकता है कि उनकी सासे नंदे इतनी सख्त रही हो कि वो सासे नंदों को मुसीबत समझती हो, भलाएं समझती हो, वो आपको भी यही ट्रेनिंग दे रही हो। हो सकता है वो आपकी बहन हो सकती है, वो आपकी कोई सहेली हो सकती है। लिहाजा मशवरा जब करें तो किसी दीनदार बंदे से करें जो आपसे बेहतर हो दीन में, यानी आप कम अज कम समझते होंगे इसकी दीन की फहम बेहतर है। अमल तो अल्लाह जानता है, लेकिन दीन की फहम बेहतर है, मुझे दीन पर अच्छा मशवरा देगा, ठीक है, फिर मशवरा करें, ठीक हो गया। तो इन चीज़ों को मद्देनजर रखेंगे तो इंशाल्लाह सही रास्ते पे जाएंगे। जैसे बंदे से मशवरा देंगे करेंगे, वो बेचारा अपनी अकल के मुताबिक ही मशवरा देगा ना। तो ये हम पर है कि हम सही बंदे से मशवरा करें। आप देखें, आप किसी को बीमारी बताते तो हर कोई आपको इलाज बताना शुरू कर देता, लेकिन वो इलाज काबिल अमल नहीं होते, असल इलाज तो आपको डॉक्टर देगा, है ना। तो लिहाजा सही बंदे से मशवरा करना भी कमाल है, ताकि आप गलत काम ना करें। अभी कल ही जो बहन आई, काफी देर वो बात करती रही, तो वो मुझे बताने लगी कि उन्होंने एक काली साहब से मशवरा किया और उन्होंने कहा कि आपकी बहन पर काला जादू किया गया। तो वो लोग इस गलतफहमी में मुब्तला हो गए कि उनकी अपनी जिठानी के साथ नाराजगी हुई थी कुछ अर्सा पहले, तो जिठानी ने जादू किया होगा। यहाँ तक कि फिर उन्होंने उनसे कुछ काम करने के लिए कहा कि इस तरह वो काली साहब ने बताया कि वजू का पानी डाला जाए मरीज पर तो जादू का असर उतर जाएगा। तो उन्होंने जाकर जब ये बात की तो वो फौरन तैयार हो गए कि आप ले जाएं मेरे वजू का पानी। फिर जाकर उनके दिल का शक दूर हुआ। और आपको पता है वजू का पानी तो नज़र के लिए है, जादू के लिए तो है ही नहीं। और मुझे बड़ी कमाल की बात पता चली, एक साहब ने जिन्होंने ये कहा कि काला जादू किया गया, बहुत बड़ी जामिया से वो वाबस्ता है, मैं नाम नहीं लूँगी, वो फरमाने लगे कि 1.5 लाख रुपया मैं लूँगा और मैं इलाज कर दूँगा। और उन्होंने 1.5 लाख लिया। एक और साहब ने 89,000 लिया।
एक साहब ने 10,000 रुपया लिया, मेरे को मुझे तो पता ही नहीं दम कितने ले से ये तो बड़ा अच्छा कारोबार है, मुझे तो अंदाजा ही नहीं था, इतना लिला है इतना लहरा चू। वो कहते हैं हमारी जान गई वो रहे वजू करते, ये वो हाल है, किसी का अजीज मारा है, लोगों का कारोबार चल रहा है। तो अगर आप ऐसे लोगों से मशवरा करेंगे वो आपको एक और गम लगा देंगे, एक तो आपका नेचुरल गम चल रहा है, दूसरा गम ये जादू किसने किया। भाई हम फारिग, हम इतने अहम नहीं है, सारी दुनिया फारिग नहीं बैठी हुई हम पर जादू करने के लिए, कोई एक आध विक्टिम होता है, कोई एक आध विक्टिम, ठीक है। तो लिहाजा बुनियादी बात यह है कि पहली बात मशवरा अल्लाह से करें, अल्लाह से मुनाजात करें, और अगर वाकई आपको बहुत परेशानी आ रही है और आप सबको समझ नहीं आ रही कि आप क्या रवैया अख्तियार करें तो दीनदार बंदे से मशवरा करें, ठीक है। दो बातें मैंने आपको बताई, वाउलाइका हुमुल मुहतदून, इन लोगों पर रहमतें आएंगी बरकतें आएंगी, और किस बात की खुशखबरी है, ये हिदायत वाले, ये हिदायत वाले, ठीक है। ये खुशखबरी क्यों है, क्योंकि हमने कुरान के आगाज में कहा और हम हर नमाज में कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें हिदायत दे दे, अल्लाह हमें हिदायत देते, अल्लाह कहते हैं उलाइका हुमुल मुहतदून, ये हिदायत वाले, क्या निशानी है, सब्र करते, ठीक है, सब्र करते।